5 तो हुए ऐसा हो गया, ठीक है ना। ये बन गया पिज़्ज़ा, इसके ऊपर सॉस आएगा और चीज़ भी आ गया। इसका एक काम हो, थोड़ा सा ऐसा फिलअप कर दो हाथों से, देखते हैं ना एक थोड़ा ना चलता है, तो लेके आओ इसको यहाँ पर। चला भी आ रहा है, अभी से आएगा ये ब्रेड पे आप 4.5 मिनट के बाद में ये पिज़्ज़ा बन के बाहर आएगा। तो नेक्स्ट शॉट में देखना। थैंक यू।